में जो हमारे राहुल जी ने पूरे देश के किसान नेता बुलाए गए, जो किसानों को इतना भारी नुकसान ये डील के माध्यम से किया जा रहा है, किसान बिल्कुल रोड पे आ जाएंगे। किसान को जितना नुकसान है किसी को नहीं है। जो हमारा देश का अन्नदाता है, अगर वही कमजोर होगा तो देश की गति रुक जाएगी। जहाँ भी देश की प्रगति निकलती है, जो किसानों के खेल खलियान के बीच से जाता हुआ देश प्रगति के रास्ते पर चलता है। और हमारा किसान ही कमजोर होगा तो देश कमजोर होगा। ये कांग्रेस पार्टी मुद्दा लेकर हमारे राहुल गांधी जी ने, हमारे जो नेता हैं अपोजिशन के, पूरे देश के किसानों की सलाह मशवरा करके ये मुद्दा उठाने का काम किया है। जब तक ये डील वापस नहीं लेंगे, जब तक कांग्रेस का हर कार्यकर्ता और नेता रोड से संसद की लड़ाई करता रहेगा। चलो जोर जुल्म की टक्कर में संघर्ष हमारा नारा है। जोर जुल्म की टक्कर में जोर हेलो जोर जुल्म की टक्कर में संघर्ष हमारा नारा है। नमस्कार साथियों, कांग्रेस ट्रेड डील जोर जुल्म की टक्कर में, जोर जुल्म की टक्कर में, जोर जुल्म की टक्कर में, जोर जुल्म की टक्कर में।